Good morning, all of you. This is the first chapter of your civics book, and the topic is democracy. Let us first know what the democracy means. We'll just go through the words which form the word democracy, from which words it is formed. The democracy word is derived from two Greek words. Okay, it is derived from two Greek words, demos and kratos. It means people and rule, or the government. Rule or government by the people. Okay, वैसा रूल या गवर्नमेंट जो लोगों के द्वारा हो, वे पीपल आर इन्वॉल्व, लोगों के लिए हो, लोगों के द्वारा हो, एंड फॉर देम ओनली. सो इट्स ऑल अबाउट पीपल हेयर. देर आर अदर फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट ऑल्सो. इट्स मोनार्की, एंड मोनार्की वी कैन डिवाइड इट इंटू टू, द एब्सोल्यूट मोनार्की एंड द कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की. इन द एब्सोल्यूट मोनार्की, द रूलर और द मोनार्क हैज द पावर टू डू एनी थिंग ही वॉन्ट्स टू. वो जो भी करना चाहता है वो कर सकता है, एंड नो वन इज देयर टू क्वेश्चन हिम. ही इज नॉट सपोज टू आंसर एनी वन दैट वॉट एंड वाई ही इज डूइंग. ही इज द अल्टीमेट वन, ही हैज द अल्टीमेट पावर्स, एंड देर आर नो रूल्स दैट ही हैज टू फॉलो. वो जो बोलता है, जैसे बोलेगा, दैट इज द रूल ओनली. And he or she, whoever is the ruler there, is not restricted by any constitution or any kind of laws. And then in the constitutional monarchy, the powers of the monarch are defined and limited by the law. Here, no laws are there, no constitution. It is whatever he feels like, he is just free to do. And in the constitutional monarchy, the monarch, the power and the functions of the monarch are defined and limited by law. And the king or the queen are just the nominal head here. The administration is carried on by the prime minister and the cabinet. Then the dictatorship. In the dictatorship, the citizens are ruled by force and the government does not have to explain its policies to the people. लोगों को ये बिल्कुल नहीं बताया जाता है कि क्या पॉलिसी है, क्या उनके लिए सोचा जा रहा है, और व्हाट द गवर्नमेंट इज डूइंग, वो क्यों कर रही है, क्या कर रही है, ये बताना लोगों को बिल्कुल जरूरी नहीं समझा जाता. इट मीन्स पीपल आर जस्ट नथिंग इन दिस सिस्टम. एंड देन द मिलिट्री डिक्टेटरशिप. मिलिट्री डिक्टेटरशिप इज द फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वेयर पॉलिटिकल पावर रिसाइड्स विद द मिलिट्री. जो मिलिट्री होती है उस कंट्री की, उस नेशन की, उसके पास सारे पावर्स होते हैं. वो लीडर को हटा करके they seize the power from the ruling party or the leader, whosoever is there, in a military coup, and then they rule over the nation. That is the military dictatorship. So in the countries now, in the present day scenario, most of the countries in the world have the democratic form of government. Okay, and this democracy was not in this form as it is in the present day scenario, the modern democracy. It has changed over a time. In the ancient period, shuru ke samay mein, in the earlier days, the Mahajanpats are an example of democracy, jahan king hote the, log unhe elect karte the, chuna jata tha, ya kai aise states the jahan king ke representative work karte the, jahan wo log rule karte the. So those were the ancient kind of examples of democracy, जहां लोगों की बात सुनी जाती थी. और ये जो modern democracy है, this was also shaped by some events, जो two or three major events which were there in the history, जिसके कारण आज ये modern democracy जिस रूप में है उसे हम देख सकते हैं. The first such example that happened, the first such event that happened was in Britain, जहां ब्रिटेन में कुछ नोबेल्स ने, हु असिस्टेड द किंग, उन लोगों ने एक डॉक्यूमेंट इंट्रोड्यूस किया, दैट वाज कॉल्ड मैग्ना कार्टा, दैट लिमिटेड द पावर्स ऑफ द किंग. इसने किंग के पावर्स को लिमिट किया, एंड इट वाज रिटन बाय 13th सेंचुरी नोबेल्स टू प्रोटेक्ट देयर राइट्स एंड प्रॉपर्टी अगेंस्ट मोनार्की. ओके, सो दिस वॉज द इवेंट विच शेप्ड द मॉडर्न डे डेमोक्रेसी. देन द अदर इवेंट वॉज in British, the British colonies, jo North America mein the, they declared themselves independent from Britain. The British colonies, unhone apne aap ko Britain se independent
डिक्लेयर किया इन 1776 एंड देन दे अडॉप्टेड अ डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन ओके इन 1787. और ये जो न्यू गवर्नमेंट थी विच वॉज फॉर्म इन यूएसए दैट अडॉप्टेड द बिल ऑफ राइट्स विच ग्रांटेड द सिविल राइट्स टू इट्स सिटीजन्स. एंड द अदर इवेंट, द थर्ड मेजर इवेंट विच शेप्ड द मॉडर्न डेमोक्रेसी वॉज टेकिंग द इंस्पिरेशन फ्रॉम दिस ब्रिटिश एग्जाम्पल, द रिवोल्यूशन इन फ्रांस ओके दैट वॉज ऑल्सो इंस्पायर्ड बाय द इंडिपेंडेंस that the British colonies declared from the Britain. So that was in the France which transferred power from the kings and nobles to the common people. Jiske karan ek French Republic established hua based on the principles of liberty and equality. Okay, so the modern day democracy what we see it has evolved through so many phases. और जिसे हम आज इस रूप में देख रहे हैं एंड वी आर अ पार्ट ऑफ इट. इन डेमोक्रेसी ऑल्सो देर इज अ फॉर्म दैट इज द डायरेक्ट डेमोक्रेसी. इन डायरेक्ट डेमोक्रेसी लोग सीधी सीधी अपनी बात कह सकते हैं, सीधा उनका ओपिनियन लिया जाता है, उनके साथ वोटिंग होती है एंड वॉट एवर द मेजोरिटी इज देयर वो डिसीजन फाइनल हो जाता है. बट दैट्स नॉट पॉसिबल विद द कंट्रीज दोज हु हैव द लार्ज पॉपुलेशन. एक बड़े पॉपुलेटेड कंट्री में ये पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है. So, we believe and we follow the representative democratic system. In this, people are there, jo elect karte hain apne representatives ko, and the representatives are responsible and answerable to the people, those who have elected them. The main features of the democracy now we will see. First of all, it's the constitution. The democratic form of the government, that democracy, इसमें government जैसे दूसरे forms of government में है बिल्कुल भी किसी भी तरह irrationally behave करने के लिए free नहीं होती है. The citizens and the government, all of us, those who are a part of this system, have to follow certain rules. कुछ ऐसे rules होते हैं जो follow करना हर एक citizens के लिए जरूरी होता है. And those laws are written down according to which a country is governed. और क्या rule होंगे, क्या laws होंगे, किस तरह से लोगों को चलना है, how they have to do and what they, how they have to function, क्या करना है, क्या नहीं करना है, all these, the sets of rules are written down according to which the country has to be governed. And this compilation of written rules, ये जो जितने भी rules लिखे गए हैं, बताए गए हैं, उनका जो कंपाइलेशन है दैट इज कॉल्ड द कॉन्स्टिट्यूशन. और ये कॉन्स्टिट्यूशन सभी लोगों से ऊपर है, ये देश में सबसे ऊपर है, ये सभी को एक जैसा देखता है. द इक्वालिटी इज देयर ओके, इक्वालिटी एंड द रूल ऑफ लॉ, दैट इज ऑल्सो द अनदर बेसिक फीचर ऑफ द डेमोक्रेसी, जिसमें हर एक सिटीजन बिल्कुल एक जैसा ट्रीट किया जा सकता है. एंड नो वन, the government can never deny the equality before law to any citizen. Law ki nazar mein sare log ek jaise hain, barabar hain. Aur democracy based hai logon ke participation pe, unke consent pe, that what they want, what they feel like. Agar unhe koi representative unka kaam kar raha hai, it's working according to him, it's for the welfare of the country, then it's okay. Nahi to next time wo unhe hata bhi sakte hain. So it's all about the consent and the participation of a common citizen. Discussions bahut acche ho sakte hain, all the opinions are there. Log apni baat ko kehne ke liye bilkul free hain. They all are free to participate in the governance in different forms. They are free to express their opinions. वो अपने अपनी मीटिंग्स में या अलग मीडिया के थ्रू, बहुत सारे मीडिया हैं, मीडियम्स हैं जिससे लोग अपनी बातों को एक्सप्रेस कर सकते हैं, गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर सकते हैं, उसके अगेंस्ट, उसके साथ बोल सकते हैं, अपनी बात को पहुंचा सकते हैं. सो इट्स ऑल अबाउट द इक्वालिटी, पीपल एंड रूल ऑफ द लॉ. मीन्स दैट द इक्वल स्टेटस एंड इक्वल अपॉर्चुनिटीज फॉर ऑल, जितने भी लोग हैं वो सब लॉ की नजर में एक हैं, वो चाहे प्रेसिडेंट हो और एक कॉमन पीपल हो, दे ऑल आर इक्वल इन द आईज ऑफ लॉ. इट्स व्हेन इन डेमोक्रेसी देयर आर वैरायटी ऑफ
वंस देयर. बहुत ज्यादा हमारे यहाँ डाइवर्सिटी, इट्स अ लैंड ऑफ डाइवर्सिटी, इंडिया इज अ लैंड ऑफ डाइवर्सिटी, जहाँ हर तरह के लोग अलग अलग रीजन से आते हैं, अलग अलग रिलीजन के लोग हैं, दे ऑल बिलोंग फ्रॉम डिफरेंट कैटेगरीज, डिफरेंट लैंग्वेजेस, दे हैव डिफरेंट हैबिट्स एंड डिफरेंट बिलीव्स. सो कई बार इस डाइवर्सिटी में, क्योंकि बहुत तरह के लोग हैं एंड दे ऑल आर टुगेदर, सो दैट इज द कलर ऑफ आर नेशन, दैट इज द बेस्ट थिंग अबाउट नेशन. बट देयर आर सर्टेन थिंग्स विच कैनॉट बी इग्नोर्ड. जब हर तरह के लोग एक साथ आएंगे तो वहाँ कुछ डिसएग्रीमेंट्स भी होंगे, कुछ अलग चीजें भी होंगी, जहाँ लोग एक दूसरे के साथ अग्री नहीं करेंगे, डिसअग्री करेंगे. सो इट्स ऑल अबाउट द एकोमोडेशन ऑफ द डिफरेंसेस. बहुत तरह के प्रॉब्लम्स अराइज होंगे, बट दे ऑल हैव द इक्वल अपॉर्चुनिटी. हर किसी के पास एक जैसा अपने डिफरेंसेस को, अपने कन्फ्लिक्ट्स को दूर करने का रास्ता है. दे हैव द ऑप्शन फॉर दैट. एंड डेमोक्रेसी इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी. ये सभी को एक नज़र से देखता है, वो चाहे किसी भी रिलीजन का हो, किसी रीजन का हो, किसी भी कास्ट का हो, क्रीड का हो. सो इट्स ऑल अबाउट द इक्वालिटी. और ये सबको एक जैसा मौका देता है. एंड इट ट्राइज टू अचीव सोशल एंड इकोनॉमिक इक्वालिटी अलॉन्ग विद पॉलिटिकल इक्वालिटी. It recognizes that the poor and the uneducated deserves the same scope. जो एक wealthy person को, एक merchant को, एक अमीर इंसान को, किसी को भी जो एक opportunity है, the same opportunity is there with the uneducated and the poor also. So it's all about the equality and the system of government that works towards eradicating poverty by giving special benefits to the economically and socially backward people. To enhance the human dignity, government हर वक्त काम करती रहती है इस चीज के लिए कि जो नीचे हैं, जो नहीं ऊपर, उन्हें अपलिफ्ट करे, उन्हें एजुकेशन दे, उनके हिसाब से काम करे, उन्हें इकोनॉमिकली स्ट्रांग बनाए, उन्हें सोसाइटी में एक अच्छा पोजिशन दिलवा सके, उन्हें एक इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले एम्प्लॉयमेंट में, वर्क में, हर जगह. सो इट्स ऑल अबाउट द ऑल राउंड डेवलपमेंट ऑफ द पीपल. हर तरह से लोग डेवलप करें, खुश रहें, और जो भी उनमें प्रॉब्लम्स हैं उन्हें वो सॉर्ट आउट करें बाय द लॉ. ओके, बिकॉज इन द आईज ऑफ लॉ ऑल आर इक्वल, ऑल द सिटीजन्स आर इक्वल. देर आर सम कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन्स ऑल्सो, कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन्स भी हैं टू अचीव द इक्वालिटी. एंड द Some articles are there, you have to go through them. That the article 15, first of all, जो prohibit करता है किसी भी तरह का discrimination on the grounds of religion, race, caste, sex and place of birth. किसी भी तरह का कोई भी discrimination इस तरह के basis को लेकर के नहीं किया जा सकता है, सभी लोग बिल्कुल एक हैं. Then the next is the article 16 and then article 17. Article 16 also provides the equality of opportunity, सभी के लिए बराबरी का मौका, सभी को एक जैसा जॉब करने का मौका. जो जहां भी है वो अपने हिसाब से अपने वर्क को चुन सकता है, और पब्लिक एम्प्लॉयमेंट हो, अपॉइंटमेंट हो किसी ऑफिस में, किसी भी स्टेट के अंदर, सो वहां सभी को बराबरी का मौका मिलता है. देन द आर्टिकल 17 That declares the untouchability and its practice in any form as forbidden, and the enforcement of any disability arising out of untouchability as an offence punishable in accordance with the law. Untouchability, chua chhoot, idhar udhar discrimination, ki kaun kis jati ka hai, nichi jati ka hai, unchi jati ke hai, लोगों के साथ भेदभाव करना, इस तरह के किसी भी तरह के प्रैक्टिस को किसी भी तरह से अगर कोई करता है तो वो बिल्कुल भी गलत है. एंड दैट इज अ पनिशेबल ऑफेंस, वो लॉ की नजर में पनिशेबल ऑफेंस है, उसे किसी भी तरह से माफ नहीं किया जा सकता है. एंड रिगार्डिंग दैट द डिसेबिलिटीज एक्ट वॉज पास्ड इन 1955. ओके, दैट गिव्स द राइट टू द सिटीजन्स ऑफ इंडिया टू गो अगेंस्ट दैट. So it's all about the provisions which government has given in order to achieve the equality. ये सारे provisions हमारे constitution में इसलिए किए गए हैं कि जितने भी citizen हैं उन्हें equally treat किया जाए, और
सभी को बराबर की तरह देखा जाए, कोई भी अनटचेबिलिटी वाली फीलिंग ना हो, किसी को डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाए, सभी को प्रोफेशन में, जॉब में, एम्प्लॉयमेंट में हर तरह से इक्वल अपॉर्चुनिटीज मिले. ओके, सो दैट्स ऑल विद द चैप्टर. नाउ यू गो थ्रू इट एंड डू द बैक एक्सरसाइजेस, लर्न द मिडल वंस, अंडरलाइन द मेन पॉइंट्स ऑफ द चैप्टर. ओके, थैंक यू.